ये है विंडो एसी। हम लोग सर्विस करने के लिए आए थे। इसमें पहले कंपनी ने काम किया है, ये कंप्रेसर इसका ख़राब हुआ था। तो कंप्रेसर ख़राब हुआ था, ये देखो कैसा कंपनी ने काम किया है। ये कंप्रेसर ऐसे ही रखा हुआ है, ना इस पर नट लगा है ना कुछ लगा है। ठीक, कभी भी कुछ होता है तो ये नीचे घूम सकता है। ये होता है कंपनी का काम। देखो कितना रफ़ काम किया उसमें। इसका यहाँ से कैप भी नहीं है, क्योंकि कस्टमर कहता है ना कंपनी अच्छा काम करती है। तो ये देखिए कितना घटिया इसमें काम किया है, रफली।